रमजान आपको मौका देगा कुछ तन्हाई में बैठे अपने मालिक के हुजूर हाजिर हो। सहरी के लिए जब उठे ना तो 20 मिनट पहले उठे, फिर वुजू बनाए, फिर तहज्जुद की नमाज पढ़े। बड़ी पसंद है रसूल पाक को तहज्जुद की नमाज। हुजूर बड़े ज़ौक़ से उठते। आप अकेले हो अपने घर में पढ़े। उस इबादत के बाद अल्लाह के हुजूर हाजिर हो, अपने लिए उम्मत के लिए कशकोले तलब दराज करें।